शाबाश, बैठ जाओ यहाँ पर। यहाँ पर खेलो, शाबाश, खूब खेलो। शाबाश, खेलती रहो, ये बहुत अच्छी जगह है खेलने के लिए। ट्रेन आने ही वाली है। आ गई ट्रेन, भागो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। आज का मैसेज ये था कि रेलवे ट्रैक के करीब जितने भी घर हैं तो मेरी उन तमाम वालिदैन से गुजारिश है कि आप लोग काइंडली अपने बच्चों को रेलवे ट्रैक से दूर रखें ताकि आप लोग भी इस किस्म के बुरे हादसा से भी बच सकें। उम्मीद है कि आज का ये मैसेज आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आने पर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर किया करें, क्योंकि देखेंगे ये वीडियो सदका जारिया होती हैं। जितना ज़्यादा आप इनको लाइक और शेयर करेंगे उतना ही ज़्यादा आप लोगों को अल्लाह ताला इसका अजर जरूर अता फरमाएंगे। सो नेक्स्ट वीडियो के लिए हमें इजाजत दीजिएगा और हमेशा की तरह चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।